बारिश के दिन एक गोल्डन रिट्रीवर खिड़की के पास बैठा है, बाहर बारिश को देख रहा है। उसकी आंखों में उम्मीद की चमक है। दूसरी ओर एक मुलायम नारंगी बिल्ली सोफे पर आराम कर रही है, जो खिड़की के किनारे गिरते हुए बारिश की बूंदों को देख रही है। गोल्डन रिट्रीवर खिड़की के पास खड़ा हो जाता है और धीरे से अपनी पंजे से खिड़की पर थपथपाता है, जैसे वह बारिश में बाहर खेलने जाना चाहता हो। उसकी पूंछ खुशी से हिल रही